Hello everyone, so in this video I'm going to talk about the last 75 days to CAT. This is not a bloody strategy video that can help you clearing the CAT in the last 75 days by following some shortcut. Reason being, I'm not selling you any courses, so that's the reason I'm not making a strategy video. I'm gonna make you a video where I'm telling you whether you have started your preparation now or whether you have started your preparation 3 months back or 180 days back or 1 year back. This is what you need to do to clear the CAT. Now, if you can do it in 180 days, 6 months are sufficient for you to do the CAT. If you can do it in 3 months, then 3 months are sufficient to clear the CAT. If you can do it in 75 days, then 75 days are sufficient to clear the CAT. Right? There is no bloody shortcut to change your life. You are talking about the next 30 years of your career and you want some shortcut. That's not possible, right? And I'm not going to tell you anything. I'm going to tell you the facts, some actual facts, right, about the CAT exam preparation, and you have to implement this right away, right? Agar aapne ek saal ho gaya aapko padhte hue aur agar aapne ye sab cheeze nahi ki hai to aapko fir se aaj you have to start your preparation again now, right? If you're starting your preparation now, there is no bloody shortcut, there is no important topics that you have to do, there is nothing like these are the important topics that you have to do for CAT and you will get through with the CAT and you'll get 99 plus in last 75 days. No, you'll have to do this, which I have written down on this board here. Last 75 days, whichever stage you are in to prepare for your CAT. If I talk about the quant section, I already have given you a video in which I told you that to get 99.95 plus, you need 16 questions in quant. Abhi 16 questions mujhe quant mein solve karna hai, aur last 5 years ke trend analysis se we can say that arithmetic mein 10 se 12 questions aate hain, algebra mein 6 se 8 ke beech mein questions, number system ke 2 to 3 questions, geometry ke 3 to 4, and modern math would be 1 to 2. Now some of you smart people will definitely be thinking ki 16 questions karna hai to do topics kar lete hain, that's it, we will be done, to do hi topic mein ho jayega, to let's 75 days ka strategy ban gaya, to do topic karna hai, ye jo baki ke log ek saal se ye teen topics pad rahe hain, they are stupid, right? There is nothing like that, right? Arithmetic ke 10 to 12 questions aayenge, aap kitna bhi acche se arithmetic kar lo, it's not possible ki aap sare ke sare questions crack karoge, because the time of attempting, the graph of attempting the number of questions against the time is never linear in CAT exam, right? Aapko yahan se easy questions pick karna hai. You have to select easy questions from here, right? And it's kabhi bhi aapko pure paper mein 10 to 12 easy questions nahi milne wale hai, right? If I want to go for a target of 16 questions in 40 minutes in quant section, to starting ke 20 minute mein agar mujhe 10 questions को target करना है, तो मुझे easy questions pick करने पड़ेंगे. 20 minutes में 10 questions means एक question पे 2 minute, और बाकी के 20 minutes में 6 questions का मतलब है कि आपको per question 3 से 4 minute का time है, right? So now arithmetic के 10 से 12 question आप 3-3 minute की average से करना possible नहीं है. There would be some question, और हो सकता है number of question arithmetic से कम भी आ जाए. They might increase the number of questions in geometry. This is just a trend, और आप इसका plus minus 2 लेके चलते हो आप हमेशा, right? तो 10 to 12 questions हैं arithmetic के, तो starting के 20 minute में arithmetic के कितने questions आप handle कर पा रहे हो, जो easy questions हैं, वो सारे के सारे नहीं होंगे, तो let's say कि उसमें से 6 questions आते हैं आपके पास, right? तो बाकी के 4 questions आपको इन्हीं topics में से करने पड़ेंगे, that's the reason it's important कि आप सारे के सारे syllabus को cover करो, right? अगर algebra की 6, algebra 100% किया है, तो सारे के सारे 6 to 8 questions कर रहा है, is not possible, right? There would be some tricky question जिसमें आप हो सकता है आपका mind काम नहीं करे, या exam के बाद आपको वो easy लगे, but exam के time पे you will find those questions difficult, या उसका idea click नहीं करे, तो straightforward, जो एकदम देखते ही questions को बन रहे, वो questions हो सकता है 3 या 4 ही हो, करना पूरा पड़ेगा, लेकिन questions कितने मिलने वाले हैं, वो paper में जाके आपका किस rhythm में आप paper दे रहे हो, right? कितना बढ़िया आपका वहाँ पे mind चल रहा है, right? और कौन से questions फटाफट क्लिक कर रहे हैं, कितने questions आपके practice material से match कर रहे हैं, that will decide कि आप 6 out of 6 कर रहे हो या 3 out of 6 कर रहे हो, right? Same is a course for number system. So many of you will be thinking कि number system को leave कर जाते हैं, 2 से 3 तो questions आने हैं, या एक भी आ सकता है questions, right? But number system leave करोगे तो आप quantitative reasoning और number based puzzles में कभी भी comfortable feel नहीं करोगे, right? Secondly, number system से direct connected है algebra का chapter. Number system और algebra के concepts बहुत सारे, classification part of number system is used a lot in algebra, right? Number system में अगर आपको थोड़ा कम करना है, तो आपको classification, LCM, SCF तो definitely सबसे पहले करना चाहिए, और number of factors. Number system is as lengthy topic as algebra.
बट अभी इस टाइम पे दो से तीन क्वेश्चंस करने हैं, बट दो से तीन क्वेश्चंस के लिए क्या पूरा टाइम नंबर सिस्टम पे देना चाहिए? नंबर सिस्टम में नंबर क्लासिफिकेशन कर लो, अगर आप आज प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो नंबर क्लासिफिकेशन और एलसीएम एचसीएफ का टॉपिक करो, सो दैट कि आपको अलजेब्रा में और बाकी किसी टॉपिक में प्रॉब्लम नहीं आए। नहीं तो फिर जब टाइम्स में डिस्टेंस करोगे अरिथमेटिक में सर्कुलर रेस में एलसीएम एचसीएफ ना आने की वजह से प्रॉब्लम होगा, राइट? देयर आर लॉट ऑफ अदर टॉपिक्स राइट ऑफ नंबर सिस्टम व्हिच विल बी यूज्ड इन रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स। सो आई एम ऑन द सेफ साइड, मेक श्योर कि नंबर सिस्टम में आप नंबर क्लासिफिकेशन एलसीएम एचसीएफ करके स्ट्रेट अवे अरिथमेटिक और अलजेब्रा को पहले खत्म करो, फिर ज्योमेट्री, फिर टाइम बचे तो बाकी के टॉपिक्स ऑफ नंबर सिस्टम एंड देन मॉडर्न मैथ, राइट? ये चीज आपको करनी पड़ेगी, चाहे इसमें आप 75 डेज लो, 80 डेज लो, 95 डेज लो। अगर आप आज स्टार्ट करें तो 75 डेज में ये सब आपको करना पड़ेगा। ये स्ट्रैटेजी बनाना कि मैं ये दो टॉपिक करके जाता हूँ, राइट? बाकी सब तो का वेटेज कम है और उससे मैं अपना एग्जाम क्लियर करूंगा, नहीं होगा यू विल जस्ट बी डूइंग अ फॉर्मेलिटी। ओके, सो डोंट बी अ स्मार्ट एस, बी अ स्मार्ट पर्सन, जस्ट डू द कंप्लीट सिलेबस। ओके, डू इट प्रॉपरली, राइट? द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट दैट यू कैन इन्वॉल्व इन योर स्टडी टू सेव योर सेल्फ टाइम इज स्टडी सम रेलेवेंट कॉन्टेंट, राइट? स्टॉप फॉलोइंग सम बुक्स, राइट, जिसके अंदर 30% अच्छे क्वेश्चन है और 70% बेकार के क्वेश्चन है, जिसमें जो इररेलेवेंट है, जिसमें ऑथर को खुद को नहीं पता है कि मैंने ये क्वेश्चन क्यों डाले हैं। एंड इफ यू लुक फॉर द सोल्यूशन ऑफ दोज क्वेश्चन, राइट, दे विल नॉट बी एबल टू सोल्व दम टू, राइट? फॉलो सम इंस्टीट्यूशन मटीरियल जो कि वेरीफाइड कॉन्टेंट है, जिसमें सारे सोल्यूशन भी प्रॉपर ऑर्डर में है, राइट? या फिर यू कैन फॉलो सम क्लास PDF क्वेश्चन, राइट, जो एजुकेटर्स आपको क्लासेज में टीच कर रहे हैं, राइट? दिस इज अ स्ट्रैटेजी फॉर क्वांट। DILR, लॉजिकल रीजनिंग, राइट? द फर्स्ट स्टेप टू डू LR, राइट, अगर 75 डेज में प्रिपेयर कर रहे हैं या 180 डेज में, जो भी जितना जब भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर DILR के अंदर ये वो टॉपिक्स हैं जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कैट में लास्ट 5 इयर्स में आपको देखने को मिलेंगे, डेटा अरेंजमेंट, क्वांटिटेटिव रीजनिंग, गेम्स एंड टूर्नामेंट, शेड्यूलिंग, रैंकिंग, मैट्रिक्स फिलिंग, DI लॉजिक्स, नेटवर्क पजल्स, दिस इज द एनालिसिस ऑफ द लास्ट 5 इयर्स। इन सभी टॉपिक्स में से यू विल बी फाइंडिंग अ लॉट ऑफ लॉजिकल रीजनिंग सेट। लास्ट 5 इयर्स के सेट इन्हीं 7 कैटेगरीज में फॉल करते हैं। सो स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ LR इज टू डू एटलीस्ट 10 सेट ऑफ ईच एंड एवरी टाइम। 10 सेट डेटा अरेंजमेंट के, 10 सेट क्वांटिटेटिव रीजनिंग के, 10 सेट गेम्स एंड टूर्नामेंट के, 10 सेट शेड्यूलिंग के, 10 सेट रैंकिंग के, 10 सेट मैट्रिक्स फिलिंग के, DI लॉजिक्स के और नेटवर्क पजल्स के 10 सेट्स आपको LR में करने पड़ेंगे। तब जाके आपको एक बेसिक आइडिया लगेगा और उसके बाद न्यू टाइप के सेट्स को भी आपको कवर करना पड़ेगा। देन यू कैन से कि आपका DILR प्रिपरेशन इज ऑन अ राइट ट्रैक। एंड एडिशन टू द लॉजिकल थ्योरी, लॉजिकल रीजनिंग थ्योरी, जब आपका ये सारा थ्योरी कवर हो जाए, इसके बाद एडिशन में कम से कम आपको 100+ सेट टाइम लिमिट के अंदर प्रैक्टिस करना पड़ेगा, जिसमें आप एक सेट को 10 से 12 मिनट के अंदर सोल्व कर रहे हो, राइट? डेटा इंटरप्रिटेशन में, इफ आई टॉक अबाउट द डेटा इंटरप्रिटेशन, यू हैव द परसेंटेज कॉन्सेप्ट्स, परसेंटेज बेस्ड DI, परसेंटेज के कॉन्सेप्ट्स। नाउ जब हम DI की बात करते हैं, देन वी टॉक अबाउट डेटा टेबल्स, लाइन चार्ट, बार ग्राफ, पाई चार्ट, नहीं, कॉन्सेप्ट पे पहले काम करो। परसेंटेज बेस्ड, ग्रोथ कॉन्सेप्ट, फ्रैक्शन कंपैरिजन, रेशियो बेस्ड, एवरेज बेस्ड, वेटेड एवरेज बेस्ड एंड मिक्सिंग DI बेस्ड डेटा इंटरप्रिटेशन सेट्स को आपको पहले थ्योरी वाइज समझना पड़ेगा, उसके बाद उसके ऊपर बेस्ड ग्राफ्स आपको करने पड़ेंगे, राइट? देन डेटा टेबल, लाइन चार्ट, बार चार्ट, एवरीथिंग। एंड VARC के अंदर 200+ RCs आपको प्रैक्टिस करने हैं विद 10-12 मिनट पर RC, राइट? 10 से 12 मिनट पर RC आपको प्रैक्टिस करना है, राइट? टाइम लिमिट के साथ ही एक RC 10 से 12 मिनट के अंदर सॉल्व हो रहा है। 200+ RC सेट आपको इस तरह से प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। एंड देन यू हैव द नेक्स्ट टॉपिक एज अ पैरा जंबल्स, जिसमें 5 से 10 क्वेश्चन स्टार्टिंग फ्रॉम टूडे एवरी डे पैरा जंबल्स आपको मिलने, कम से कम 5 से 10 पैरा जंबल डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करो, देखो कि कहां मिस्टेक्स करो, एक्यूरेसी पे काम करो, राइट? और डेली बेसिस पे क्रिटिकल रीजनिंग के 5 से 10 क्वेश्चंस आपको सोल्व करना है डेली बेसिस, स्टार्टिंग फ्रॉम नाउ, टुडे इटसेल्फ, राइट? राइट, एग्जाम से पहले जाके आपको कम से कम 300 CR क्रिटिकल रीजनिंग प्रैक्टिस होने चाहिए। अगर आप 75 डेज है तो 75 डेज में 300 CR सोल्व करो, 75 डेज में 300+ आपको पैरा जंबल सोल्व करना है, राइट? और 200+ आर्सेस विद प्रैक्टिस टाइम लिमिट ऑफ 10-12 मिनट्स, राइट? जिसमें आपको एक्यूरेसी पे काम करना है, ऑब्जर्व करना है कि कहाँ आप गलती करते हो, रीडिंग्स में प्रॉब्लम है, कहाँ प्रॉब्लम है। एक बेसिक थ्योरी करने के बाद ये टॉपिक्स 3 जो कि मेजरली कैट में आते हैं, ये आपको करना है। दिस इज वॉट यू हैव टू डू इन लास्ट 75 डेज, नॉट अ शॉर्टकट स्ट्रैटेजी विच इज जस्ट टू सेल यू द कोर्सेज, जिसका कोई और पर्पज नहीं है, राइट? जो सिर्फ 75 डेज स्ट्रैटेजी, अभी थोड़े दिन और रुको, 60 डेज का स्ट्रैटेजी भी आएगा। एंड देर आर पीपल ऑन द चैनल, देर आर पीपल ऑल्सो हु विल बी अपलोडिंग द लास्ट 30 डेज स्ट्रैटेजी,
And there are some more shameful people who will be uploading a strategy for the last 7 days also, right? राइट तो नाउ यू डिसाइड 7 days में करना है तो ये सबको 7 days में करना पड़ेगा. नाउ यू थिंक ये 7 days में हो सकता है कि नहीं हो सकता. 30 days में करना है ये सब 30 days में करना पड़ेगा. 75 days में करना है तो ये सब 75 days में करना पड़ेगा. राइट 300 अगर आप 1 साल से कर रहे हो तो ये 1 साल से आपको इतना कंप्लीट हो जाना चाहिए था. नहीं हुआ तो अभी से करो. राइट तब जाके आप बोल सकते हो कि यस यू आर प्रिपेयर्ड फॉर कैट नाउ. और आप कैट को देन वंस यू आर डन विद दिस इज अ वन मोर थिंग दैट यू हैव टू डू इज प्रैक्टिस अ लॉट ऑफ मॉक्स टू डेवलप अ टेम्परामेंट टू गिव द कैट जिसमें आपका कॉन्फिडेंस मेंटेन होना चाहिए. प्रेशर सिचुएशन हैंडल करनी चाहिए. तो अगर आपने गलती से किसी क्वेश्चन पे टाइम वेस्ट कर दिया तो कैसे उस सिचुएशन से बाहर आना है वो टेम्परामेंट आपको डेवलप करना पड़ेगा. एंड दैट विल बी डेवलप्ड थ्रू मॉक पेपर्स ओनली. राइट एनर्जी लेवल को कैसे पूरे 2 घंटे मेंटेन करके रखना है. सेक्शन टू सेक्शन जब आप स्विच करते हो तो कैसे अपनी एनर्जी को मेंटेन करके पूरा सेक्शन अटेम्प्ट करना है. दीज आर द थिंग्स राइट विच यू विल बी लर्निंग इन बाय गिविंग द मॉक पेपर्स. एक्यूरेसी पे कैसे काम करना है, एक्यूरेसी कैसे मेंटेन करना है, राइट क्वेश्चन का सिलेक्शन, दीज कम्स अंडर एज अ टेम्परामेंट टू गिव द कैट पेपर विच यू विल बी लर्निंग थ्रू मॉक पेपर्स. यू डू दैट यू विल बी थ्रू विद द कैट. Thank you so much for watching this video. Please do not call me for a class 75 day strategy. I'm not going to talk to you. बहुत सारे बच्चों के messages, phones आ रहे हैं कि अभी start करना है, last 75 days का strategy बता दो. कोई 75 days का strategy नहीं है. ये strategy है, इसको 75 days में implement कर लो, चाहे 100 दिनों में implement करो या 200 दिनों में implement करो. Right? Thank you so much for watching the video. See you in the next part. Thanks a lot.